दूसरा पत्रस एक और दो मैं कुछ दिखाना चाहता हूँ. Say, Lord, I'm ready. बोले प्रभु मैं तैयार हूँ. Receive your word. तेरे वचन को ग्रहण करने के लिए. All right, hear this. Grace and peace be multiplied unto you. How? How? Not through somebody laying their hands on your head. वचन क्या कह रहा है? अनुग्रह और शांति तुम्हारी जिंदगी में कई गुना हो जाए परमेश्वर के ज्ञान के द्वारा. How is grace and peace multiplied? अनुग्रह और शांति कैसे कई गुना बढ़ते हैं आपकी जिंदगी में? Say through the knowledge. बोले ज्ञान के द्वारा. Through the knowledge. ज्ञान के द्वारा. Through the knowledge of God. परमेश्वर के ज्ञान के द्वारा. And of Jesus our Lord. और प्रभु यीशु के द्वारा. And where do you get knowledge of God and of Jesus? और कहां आपको ज्ञान मिलता है परमेश्वर और प्रभु यीशु के बारे में? In the word. वचन में. Amen. Amen. That means the more you know about God from his word, the more grace and peace will be multiplied in your life. इसका मतलब जितना ज्यादा आप परमेश्वर को जानेंगे वचन के द्वारा उतना ज्यादा अनुग्रह और शांति आपकी जिंदगी में मल्टीप्लाई हो जाएगी. Amen. Are you getting it? God is not partial. परमेश्वर पक्षपाती नहीं है. Amen. If that means, as I was telling you about this law, the more you discover who God is and who you are in Christ, the more you will walk in grace and peace. जितना आप जान लेंगे कि मसीह कौन है और आप कौन है मसीह में, उतना आपकी जिंदगी में अनुग्रह और शांति होगी. Now people don't like such kind of messages. अब लोगों को ऐसे संदेश पसंद. Why? Because it puts a level of responsibility on you. क्योंकि इसमें एक स्तर की जिम्मेदारी आपके ऊपर आती है. Because so many Christians say, "Oh brother, God is sovereign. He does what he pleases." क्योंकि कई से मसीह कहते हैं परमेश्वर तो जो चाहता है वो करता है. Whatever he wants to do, he will do. जो वो करना चाहेगा करेगा. You know, I'm just putting a filter. मैं अपनी बात I don't want to say anything. रोक कर कह रहा हूं क्योंकि मैं खुल कर Something like I feel like, oh man. Turn to your neighbor and say, neighbor. अपने पड़ोसी को देखें कह पड़ोसी. Don't be ignorant. अज्ञान मत रहना. Don't be ignorant. अज्ञान मत रहना. You cannot be ignorant of the word of God and walk as a champion. परमेश्वर के वचन के बारे में अज्ञान रहकर कोई जयवंत जीवन नहीं जी सकता. God cannot bless ignorance. परमेश्वर अज्ञानता को आशीष नहीं दे सकता. You know why? पता है क्यों? Because everything that God does for us is received through the knowledge of God. क्योंकि जो कुछ परमेश्वर हमारे लिए करता है वो ग्रहण होता है परमेश्वर के ज्ञान के द्वारा. So there is a level of responsibility on your shoulder. So आपके कंधों पर जिम्मेदारी का Not going to WhatsApp, brother, sister, pray for me. और वो बोझ ये नहीं WhatsApp पे जाएं भाई बहन मेरे लिए Yes, करना. Your brother and sister will pray for you. हाँ आपके भाई या बहन प्रार्थना करेंगे आपके लिए. But you have to know who God is and who Jesus is yourself. लेकिन आपको जानना पड़ेगा कि परमेश्वर कौन है प्रभु यीशु कौन है. That means you will have to take out time. इसका मतलब आपको समय निकालना. You will have to take the dust off your Bible. अपनी बाइबल से मिट्टी झाड़ना पड़ेगा. And open it. उसको खोलना पड़ेगा. And dedicate time. और to know who God is through His Word. समय निवेश करना पड़ेगा कि आप जान पाओ कि प्रभु है कौन. Amen. Everybody wants a shortcut these days. हर एक को आज छोटा रास्ता चाहिए. There is no shortcut in the kingdom. राज्य में कोई शॉर्टकट नहीं. Come on, turn to your neighbor. Say, neighbor. पड़ोसी. There is no shortcut in the kingdom. राज्य में कोई छोटा रास्ता नहीं है. Amen. Yeah. There is only one shortcut, and that is the shortcut to hell. एक ही छोटा रास्ता है और वो छोटा रास्ता नरक को जाता है. Amen. That's how people slip and they slide very quickly. But if you want to climb a mountain, it takes continuous effort, it takes consistency, it takes discipline. और वो रास्ता है जहां पर लोग फिसल करके नरक में पहुंच जाते हैं. लेकिन अगर आपको पहाड़ों पर जय पानी उन पर चढ़ना है तो आपको निरंतर अपने जीवन में अग्रसर होना पड़ेगा. Amen. We are not called to slip and fall. We are called to climb up and possess mountains. हम फिसल कर गड्ढे में गिरने के लिए नहीं, लेकिन हम बढ़कर पहाड़ों पर चढ़ने के लिए जय पाने के लिए बुलाए गए. Amen. So that means if you're telling anybody, can you pray for me that God may multiply my grace? You're wasting your time. अगर आप किसी से कह रहे हैं कि मेरे लिए प्रार्थना करो कि मेरी जिंदगी में अनुग्रह बढ़ जाए तो अपना समय बर्बाद कर रहे हैं आप. Amen. Because grace and peace is what? Say multiplied. क्योंकि अनुग्रह और शांति क्या होते हैं? मल्टीप्लाई हो जाते हैं. Man, when grace and peace multiplies in your life, you will not know what depression means.
जब अनुग्रह और शांति आपकी जिंदगी में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, आपको पता ही नहीं होगा डिप्रेशन क्या होता है. बिकॉज यू नो व्हाट ग्रेस मल्टीप्लाइड इज. आपको पता है अनुग्रह जब मल्टीप्लाई हो जाता है वो क्या होता है? मल्टीप्लाइड ग्रेस इज कॉल्ड फेवर. जब अनुग्रह मल्टीप्लाई हो जाए तो उसको तरफदारी कहते हैं. नाउ ग्रेस, सेविंग ग्रेस इज फॉर एवरी बिलीवर. उद्धार के बचाने के लिए अनुग्रह वो हर एक के लिए, राइट? बट फ्यू हैव पोजेस्ड मल्टीप्लाइड ग्रेस. लेकिन कुछ लोग हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी में बढ़ोतरी की बेदारी या तरफदारी पाई है. मल्टीप्लाइड ग्रेस इज फेवर एंड यू वॉक इन, व्हेन यू वॉक इन फेवर मैन यू विल बी डिस्टिंग्विश्ड फ्रॉम अदर्स. और जब आप तरफदारी में जिएंगे तो आप दूसरों से अलग आपकी जिंदगी पता लगेगी. एंड दिस इज द ईयर ऑफ मल्टीप्लाइड फेवर इन द नेम ऑफ जीसस. और ये साल है जब हमारी जिंदगी में तरफदारी कई गुना महानता से बढ़ेगी. बट यू हैव अ पार्ट टू प्ले. लेकिन उसमें आपका योगदान है. आमेन, आमेन. यू हैव अ पार्ट टू प्ले. से आई हैव अ पार्ट टू प्ले. बोले मेरा हिस्सा है इसमें. नोबडी कैन डू योर पार्ट. कोई आपका हिस्सा नहीं कर सकता. योर हस्बैंड कैन नॉट डू योर पार्ट. आपके पति आपका हिस्सा. योर वाइफ कैन नॉट डू योर पार्ट. आपकी पत्नी आपका हिस्सा. योर किड्स कैन नॉट डू योर पार्ट. आपके बच्चे आपका हिस्सा. योर पास्टर्स एंड लीडर्स कैन नॉट डू योर पार्ट. आपके पास्टर अगुवाई नहीं कर सकते. नाउ हियर दिस, एंड इवन गॉड विल नॉट डू योर पार्ट. यहां तक कि परमेश्वर भी नहीं करेगा आपका हिस्सा. आमेन, आमेन. गॉड हैज डन हिज पार्ट. परमेश्वर अपना हिस्सा कर. He has released his grace. उसने अपना अनुग्रह दे दिया. Now he is waiting for you. अब वो आपके ऊपर वेट कर रहा है. You are not the waiting party. आप इंतजार नहीं कर रहे. Many people say, when will God heal me? कई लोग कहते हैं परमेश्वर कब मुझे. When will God do this for me? परमेश्वर कब मेरे लिए. God is not. You are not the waiting party. आप इंतजार करने वाले नहीं है. God is the waiting party. परमेश्वर है जो इंतजार कर रहा है. Because he let God. Did it 2000 years ago. Whatever your question is, when will God do it? Let me answer it. 2000 years ago, He did it. जो कोई भी आपकी जिंदगी में सवाल है कि परमेश्वर कब करेगा, मैं उत्तर बता रहा हूं, परमेश्वर ने 2000 साल पहले कर दिया. Okay? Let's continue. Let's read it. All right. As His divine power has given us. What? Has given us. और लिखा है जैसे उसकी ईश्वरीय सामर्थ्य ने हमें सब कुछ दे दिया है. Focus on the tense. किस काल में लिखी गई ये बात? Not that he will give us. ये नहीं लिखा कि दे देगा. Has given us. दे दिया है. Religion has a habit of putting things into future that God has put in the past. धर्म की बुरी आदत है वो बातें जो परमेश्वर ने इतिहास में कर दी आपके साथ पहले ही, उनको उठा करके भविष्य में रख दो. Breakthrough is coming. ओ छुटकारा आएगा. Breakthrough will come. एक दिन आएगा. I have a news for you. एक खबर है मेरे पास आपके लिए. Breakthrough came 2000 years ago. छुटकारा 2000 साल पहले ही आ गया था. Amen. Your answer is not in the future. आपका उत्तर भविष्य में नहीं है. Your answer is in the past. आपका उत्तर इतिहास में है. God has. See, the Bible says, "Let God be true and every man a liar." Do we believe that? Can God lie? No. बाइबल कहती है परमेश्वर सच्चा और हर एक मनुष्य झूठा ठहरे. क्या परमेश्वर झूठ बोल सकता है? Now tell me, if God says He has given us how many things? अगर परमेश्वर कहता है कि उसने हमें सब चीजें दे दी हैं, how many things? कितनी चीजें? And you, I have taught you, right, that all in Greek and in Hebrew means all. और मैंने आपको सिखाया है कि जो सब का अर्थ यूनानी और इब्रानी में है, सब ही है. But then the question comes, if God has given us all things, why are we not walking in that reality? लेकिन सवाल ये उठता है, अगर परमेश्वर ने हमें सब चीजें दे दी हैं, तो हमारी जिंदगी में वो सब चीजें क्यों दिखाई नहीं दे रही? Because many Christians are not aware about it. They do not have the knowledge that they have been given all things. क्योंकि बहुत सारे विश्वासी इस बात के लिए अनजान हैं कि उनको सब कुछ दे दिया गया है पहले ही. See, for example, Danny, can you come here? उदाहरण के लिए. Okay, for example, I take 10,000 rupees and I put it in his pocket. मैंने 10,000 लेके उनकी जेब में डाल दिया. Okay, have I given him 10,000 rupees? क्या दिया है? Yes. हाँ दिया. But he is not aware about it. पर मान लीजिए उनको नहीं पता. Will he be able to use that 10,000? क्या वो उसका इस्तेमाल करवाएंगे? Right. Thank you. So, knowledge
of what belongs to us is very important for you to walk in your inheritance. तो हमारी जो विरासत है उसको जान लेना बहुत महत्वपूर्ण है हमारे लिए ताकि अपने जीवन में विरासत में. Otherwise you'll cry all your life, God, when will you give me? And God says in His word, I already have. लेकिन आप अगर ऐसा नहीं जानेंगे तो जिंदगी भर रोते रहेंगे, परमेश्वर कब मुझे दोगे? और परमेश्वर अपने वचन में कह रहा है, मैंने सब कुछ दे दिया है. Amen. It's so sad that most Christians are deceived about believing what prayer is. ये बहुत दुखद है कि बहुत से विश्वासी मानना नहीं चाहते कि प्रार्थना है क्या. I don't think there is any believer who doubts that God has the power to heal. मुझे नहीं लगता कोई भी विश्वासी ये शक करता हो कि परमेश्वर के पास शक्ति नहीं है चंगा करने की. Everybody believes that God has the power to heal, God has the power to set people free. हर कोई ये मानता है कि परमेश्वर के पास शक्ति है चंगा करने की, लोगों को छुड़ाने की. But many believe, लेकिन कई ये मानते हैं, He is not doing it for us. कई लोग ये मानते हैं कि वो हमारे लिए कर नहीं रहा है. We have to persuade him to do it for us. हमें उसको किसी तरह से राजी कराना पड़ेगा कि वो कर दे. And they think prayer is persuading God to move for us. और लोगों को लगता है कि प्रार्थना है परमेश्वर की को रजामंद कराना कि वो हमारे लिए कुछ करे. We have to convince God, oh God, look at my tears. हमें किसी तरह से परमेश्वर को राजी करना कि परमेश्वर मेरे आंसुओं को तो देख लो. Right? I've told you that story. I don't have time, but I've told you that story. One time, one preacher came and he said, God will not answer your prayers unless he sees tears. और मैंने आपको एक कहानी बताई है, मेरी एक बार एक प्रचारक आया, उन्होंने कहा परमेश्वर तब तक उत्तर नहीं देगा जब तक तुम्हारे आंसू ना देखे. Now that time I was an ignorant believer. और उस समय मैं एक बिना ज्ञान का विश्वासी था. So what did I do? तो मैंने क्या किया? I tried to get tears in prayer. मैंने आंसू लाने की कोशिश किया. God prayers are not answered because they are mixed with tears. Prayers are answered because they are mixed with faith. प्रार्थनाएं इसलिए उत्तर नहीं होती क्योंकि उनमें आंसू मिले हुए हैं. प्रार्थनाएं इसलिए उत्तर होती हैं क्योंकि उनमें विश्वास मिला हुआ है. You know, one time God told me, He said, "Son, you don't have to convince me. You have to convince your heart." एक बार परमेश्वर ने मुझसे कहा, बेटा तुझे मुझे राजी करने की जरूरत नहीं है, अपने दिल को राजी कर ले. Amen. It's not like God is. No, man, I don't. Man, I don't. You're like God, please. No, man, please. Okay. God is not a girlfriend, boyfriend. ये रुठाने मनाने का खेल नहीं है. परमेश्वर girlfriend नहीं है. He is a good father. वो एक अच्छा पिता है. And He has already given us all things. वो एक बहुत अच्छा पिता है और उसने सारी बातें पहले ही हमें दे दी हैं. That pertain, okay. Some people say, yeah, brother, but they are all spiritual things, okay? और कई लोग कहते हैं, हाँ भाई, जो दिया है वो आत्मिक चीजें हैं. Let's read. सिर्फ पढ़ते हैं. Okay? ठीक है. That pertain to life and godliness. जो कुछ जीवन और भक्ति से संबंध रखता है. Life and godliness. That pertain to life and godliness. जो कुछ जीवन और भक्ति से संबंध रखता है. Life and godliness. जीवन और ईश्वरीय जीवन. Think about this. If you take an apple seed, अगर आप सेब का बीज लें, you sow it in the ground. उसको मिट्टी में बो दें, right? After a few years, you see this huge, beautiful apple tree with all the beautiful apples in it. कुछ सालों बाद आप देखते हैं कि एक बहुत बड़ा सेब का पेड़ है, उसमें सेब लगे हुए हैं बहुत सारे. Where were apples? सेब कहाँ थे वो सारे? In the seed. उस बीज में. So whatever was needed was already implanted in the apple seed, even when it looked tiny. So जो कुछ चाहिए था उस बड़े पेड़ पर फल और सब कुछ के लिए, वो सब कुछ पहले से ही उस बीज के अंदर पैक था. Everything was already in the apple seed. सब कुछ पहले ही उस बीज के अंदर था. Now look at your body. अपने शरीर को देखो. Bones, you know. हड्डियां हैं. Muscles है. Heart. दिल है. Liver है. Brain. दिमाग है. Where was this? कहां था ये सब कुछ? This was in a single cell. In that seed. It was already in that. ये सब कुछ एक सिंगल सेल में एक सीड. And the Bible says we are born not with in with corruptible seed, but we are born again with the incorruptible seed of the Word of God. और बाइबल कहती है कि हमने जो ये नया जन्म पाया है ये विनाशी बीज से नहीं लेकिन परमेश्वर के अविनाशी बीज से पाया है. When you got born again,
जैसे ही आपने नया जन्म पाया, एवरीथिंग दैट यू वुड नीड इन दिस लाइफ एंड फॉर गॉडलीनेस वॉज ऑलरेडी डिपॉजिटेड इन दैट सीड। जो कुछ आपको इस जीवन को भरपूरता से भरपूरी जीने के लिए और ईश्वरीय जीवन जीने के लिए जो कुछ ये था, सब कुछ उसमें था। सो दैट मीन्स नाउ यू डोंट हैव टू कन्विंस गॉड अ बिट। इसका मतलब आपको रत्ती भर भी परमेश्वर को मनाने की जरूरत नहीं। इज नॉट अबाउट परसुएडिंग गॉड। अब मुद्दा परमेश्वर के पीछे उसको राजी कराने के लिए भागना नहीं है। True prayer is partnering with God so that you can receive from him which already belongs to you। सच्ची प्रार्थना है परमेश्वर के साथ सहभागिता करके उसको हासिल करना जो उसने पहले ही आपको दे दिया है। Amen। That's why Jesus said in Mark 11:24, when you pray do what? Try to convince me। When you pray believe। The reason many people are not getting the answers is because their heart doesn't believe। मरकुस 11:24 यीशु ने कहा जब तुम प्रार्थना करो तो ये कहा क्या कि मुझे मनाने की कोशिश करो, नहीं उसने कहा धन्यवाद करो क्योंकि पहले ही मैंने तुम्हें दे दिया है, लेकिन बहुत सारे विश्वासियों के दिल ये बात नहीं मानते। Amen। Are you getting this church? See, Jesus is teaching us a principle to receive answers। यीशु उत्तर पाने का सिद्धांत सिखा रहे हैं। Okay? He said, when you pray, उसने कहा जब तुम प्रार्थना करो, believe, विश्वास करो। Believe what? क्या विश्वास? That it's already yours। कि वो तुम्हारा हो चुका है। You have already received it। तुम्हें मिल चुका है। And if you can believe that you have received it, it shall be yours। और अगर तुम मान लोगे कि तुम्हें मिल गया है तो तुम्हारा हो जाएगा। Amen। Do you read anywhere in the scripture that Jesus is saying you have to persuade God? क्या आपको कहीं पर भी दिख रहा है कि यीशु कह रहा है कि परमेश्वर को मनाना पड़ेगा? But you ask any believer about prayer, they think when they are praying, they are trying to arm twist God or they are trying to persuade him to do things for them. लेकिन आप किसी भी मसीह से पूछ लीजिए प्रार्थना क्या है तो वो बताएंगे जी परमेश्वर को मनाना है। वो ऐसा जैसे वो परमेश्वर की बाजू मरोड़ रहे हैं कि जो चाहिए दे दे। Are you getting it? So that's what God told me, son. You don't need to convince me, you need to convince your heart। परमेश्वर ने मुझसे यही कहा बेटा तुझे मुझे मनाने की जरूरत नहीं, अपने दिल को मना ले। Amen। If you can believe, अगर आप मान सकते हैं, that God has already given it to you, परमेश्वर ने आपको वो दे दिया है, you will have it, तो वो आप पा लेंगे। Amen। And I have already taught it but we don't have time so let's go ahead। Okay, let's go to the next verse। अगली आयत पर चलते हैं। All right।